आज हम आपको टेपिट के बारे में समझाएंगे। ये एसजी कार्गो इंजन है M10C। हम इसका आज एक नंबर अभी जो है ना एक नंबर टेपिट करेंगे। जो इसका मुखालिफ 6 को हमको फ्री रखना है, एग्जास्ट को इंगलेट टेट रखना है। जो इसका टेपिट हम करेंगे इंगलेट का 40 पे रखेंगे। जो एग्जास्ट के साथ इसको बराबर करेंगे और एग्जास्ट को हम रखेंगे 50 पे। ये आप देख सकते हो, ये 40 आ गया, ये इंगलेट 40 पे आ गया। तो ये एग्जास्ट 50 पे आ गया। जो इसका प्रेशर बराबर हो जाए, इसलिए जो है ना इसको हम 40 पे करते हैं, एग्जास्ट को 50 पे करते हैं, जो पावर दोनों का बराबर हो जाए। घुमाओ घुमाओ, और बस। उन्हें जाना नहीं और घुमाना है। चला गया हो। बस फिर बस बस वापस कर, वापस कर थोड़ा। और
बस थोड़ा जाके आ रहा बस आ जा आधे पैसे इन्हें को बंटाए थोड़ा फुल टाइट है कबूतर बीमार है यार सार अंगूठे बत्ती बैठे ने क्या रोला है अंगूठा टूट गया लग गया फिर बेहतर है ना बेहतर है टोफी को प्लेट उठा अंदर से हमारे इधर में तौफीक बस